मामले में एक बात जो मैंने वहां कही कि हमारे यहां शायराना जो मुबालगा है। ये मेरी गुफ्तू का हजफ कर दिया है। और मैंने एक शायर, बहुत बड़े आलिम, जिनके हवाले से आज भी मेरी तकरीर होगी खालिदी माहौल में मौलाना मोहम्मद अली जौहर के, के एक शेर के हवाले से कहा कि कतले हुसैन असल में मरगे यजीद है इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद बिल्कुल मोहम्मद शेर है इस्लाम मरा ही नहीं था जिंदा होने का क्या सवाल और अगर किसी दर्जे में मुजमहिल जख्मी हुआ था तो वो तो रहा करबला के बाद भी रहा यजीद की हुकूमत भी रही बनु मैया की हुकूमत भी चली कोई तब्दीली तो नहीं आई ये क्या कह रहे हैं इस्लाम जिंदा होता है करबला के बाद मैंने कहा इस्लाम मरा नहीं था जैसे मैंने ये कहा कि मलुकियत जो है वो अब शुरू नहीं हुई मलूकियतों तो भी बरस पहले शुरू हो चुकी थी अमीर हजरतें के लेकिन जाहिर बात है कि हजरत हसन ने हजरत हुसैन ने उसको कबूल किया और हजरत हुसैन ने तो फिर दस साल तक वली अहदी जो थी चाहे बैठ नहीं की लेकिन उसके खिलाफ मैदान में आकर चैलेंज तो नहीं किया इस एतबार से यह मामला ग्रैना जिंदा होता है करबला के बाद यह बेतुखी बात है हाँ हजरत शाह इसमायल शहीद रहमत की अगर मैं तशबी को तमसील को सामने रखू तो इस्लाम की इमारत छह मंजिला है छठी मंजिल टॉप की वो गिर गई पांच मंजिलें इंटेक्स थी इस्लाम मरा नहीं था अदालत में शरीयत के मुताबिक फैसले हो रहे थे काजी थे मुफ्ती थे शरीयत नाफिज थी इस्लाम क्या मरा था जबकि खुद कह रहे हैं अल्लाह कल में साजिद थे एक मुफ्ती के फतवे से ही हजरत को कतल किया गया अब वो मुफ्ती की राय उसकी बदनीयती हो जो भी हो वो जाने अल्लाह जाने लेकिन आप मुसलमान क्या करें इस पहलू से इस्लाम मरा नहीं था हां एक मंजिल गिर गई थी वो गिरी रही एक हजार बरस तक गिरी रही यहां तक के आकर इंपीरियलिज्म ने उसके गिराया मलूकियत का मुफला खत्म किया और वो जब रीजन मलूकियत दूसरी आ गई वरना वही बादशाही चली गई बल्कि दौरे बनिया में वो बादशाही पूरी तरह उसने बालों पर नहीं निकाले थे असल बारों पलटो तो उसने निकाले हैं दौरे में आकर और फिर सलातीन जो है तुर्क जो खुलफाए तुर्क खुलफा है उनका भी बादशाह थी और क्या था वो खिलाफत तो नहीं थी तो ये तो इस्लाम में जो भी नक्स वाकई हो गया था कभी वाकई हो गई थी वो जू कितनी बरकरार रही इसको भी तस्लीम किया मैं अल्लाह का शुक्र अदा करके कहता कि दोनों हजरात दोनों शिया दानिश्वर और बड़ी आला सतह के जो शिया आलम थे उन्होंने इस बात को तस्लीम किया और मेरी इस बात को चैलेंज नहीं किया असल में तीसरी बात मैंने यह कही कि देखिए हजरत हुसैन रजी तू की इस शहादत के बाद उसके बाद वाक हर्रा भी हुआ जो वाक करबरा से भी बाद से ज़्यादा भयानक और ज्यादा गिनाव न वाक बन भैया की तारीख है जिसको लोग जानते ही नहीं मदीना के कुछ लोगों ने बगावत की और उन्होंने उसके खिलाफ फौज भेजी और फौज को जो मदीना फतेह कर दिया तीन दिन के लिए हलाल कर दिया जो चाहो करो या जिसे चाहो मारो जिसे चाहो लूटो जिसका घर चाहो बर्बाद करो जिस औरत को चाहो रेप करो और यह तो नबी के अंदर हुआ तो काट खाने वाली मलुकियत के अंदर बहुत से वाकत हुए अब्दुल्ला खड़े हुए उन्होंने हुकूमत कायम की थी लेकिन यह के वो तो छह साल के लिए कामयाब भी रहे एक हकूमत कायम की बनो के हाथ पर बैक नहीं की बिलाखिर उनकी हुकूमत भी खत्म हो गई फिर हजरत जैद खड़े हुए उन्होंने बगावत की वो भी नाकाम रह गए फिर बनू अब्बास में खड़े हुए हजरत नफ्स जकिया हजरत हसन रजी अल्लाह तुकी औलाद में से वो भी नाकाम हो गए शहीद हो गए फिर यह समझ लिया गया कि अब ये जहां तक छठी मंजिल है वो तो दोबारा तामीर नहीं हो सकती ये तो जिसकी लाठी उसकी भैंस जिसके पास ताकत होगी उसकी हुकूमत होगी जिसका कबीला ज्यादा कवि होगा जिसके जिस कबीले में ज्यादा असबियत होगी मजबूत होगा वो होगा ताकतवर होगा उसी की हुकूमत होगी अलबत् उसके नीचे लोगों के अखलाक की असलाह करो सूफिया कराम ने वो काम अपने जिम्मे लिया और बिल्कुल वही काम है कि जो आईन अहल बैत करते रहे हजरत हसन की औलाद में फिर हजरत अली बिन हुसैन रजी अल्लाह हजरत हुसैन की औलाद में फिर इमाम मोहम्मद बाकिफ इमाम मोहम्मद जाफर सादिब और उसके बाद भी पांच और किसी ने बगावत नहीं की जैसे उलमाए किराम काम कर रहे थे और जैसे किराम काम कर रहे थे ऐसे ही वो मुसलमानों की तरबियत रूहानी तरबियत और तस्किया कर रहे थे किसी ने नोट कर लीजिए इस बात को हजरत अली ने भी चैलेंज नहीं किया था हजरत हसन ने चैलेंज नहीं किया खुदसुला कर ली तो अइम्मा अहल जो बारह ये गिनते हैं जिनमें से आखिरी जो है हजरत मेहदी को तो अभी जाहिर होना है उनके कीदे के मुताबिक वो रू पोष है वो जाहिर होंगे लेकिन ग्यारह हजरात के बारे में यह कि हजरत हुसैन के सिवा किसी ने भी चैलेंज नहीं किया मुल्क के निजाम और हजरत हुसैन ने भी इस मुगालते पर किया कि कूफी साथ देंगे और यह मौका है कि यह जो छठी मंजिल इस्लाम की गिर गई है इसे दोबारा तामीर कर दिया जाए उन्होंने खिलाफत का दावा नहीं किया था यह उन्हें अवाम को मुगालते में उतरा किया गया कि यह खिलाफत का मुद्दा ही होकर सामने आया जैसा कि मैंने आपसे कहा था अबीर ने हजरत अली के अजय खिलाफत में कभी खिलाफत का दावा नहीं किया खिलाफत नहीं थे वो वो तो ये कहते थे कि कातलान हुसैन जो है कातिलान उस्मान को सदा दो दो, बस इसी तरह हजरत हुसैन ने भी अब देखिए इस जमन में इसमें कोई शक नहीं है रजी अल्लाह शहादत हुई है उनके साथियों की अज्जा अकारीब की तारीख इंसानी में ये आजम हिम्मत शजात मुसावरत सब्र इस्तलाल इसकामत इसकी बहुत रोशन मिसाल है बहुत रोशन मिसाल है बहुत रोशन लेकिन इससे तारीख की रफ्तार पर कोई असर नहीं पड़ा वो जो मलूकियत आ गई थी वो और गहरी से गहरी होती चली गई वाक करबला के बाद तो वाक हर्रा हुआ मैंने गिनवा दिया उससे ज्यादा तो मेरे ख्याल में कि और हमारे लिए लाइक शर्म जो है कोई वाकया है ही